आपके न्यूबॉर्न बेबी की नोज हमेशा ब्लॉक रहती है, नोज में से खराटे या खड़खड़ाहट जैसी साउंड आती है, छाती में से भी आपको कंजेशन जैसी घड़घड़ाहट जैसी साउंड्स आती है, क्या ये सिम्टम्स वायरल इन्फेक्शन या फिर चेस्ट कंजेशन के हो सकते हैं? आइए जानते हैं। नॉर्मली न्यूबॉर्न बेबी जो होते हैं वो नोज ब्रीदर्स होते हैं, उन्हें मुंह से सांस लेना नहीं आता है। नोज में छोटा सा भी ब्लॉकेज, ड्राइनेस या फिजियोलॉजिकली छोटी नोज होने की वजह से ऐसी साउंड्स आ सकती हैं। इसमें घबराइए नहीं, ये वायरल या कंजेशन के साइन नहीं है। इसमें आप एक नॉर्मल सलाइन नेजल ड्रॉप्स का यूज़ कर सकते हैं, उसे कितनी बार भी डालें वो सेफ है। म्यूकस प्लगर्स का यूज़ ना करें, वो और ब्लॉकेज को बढ़ा सकता है। तीसरी चीज़, प्लेन वाटर की स्टीम या रूम ह्यूमिडिफायर का यूज़ करें। इस वीडियो को शेयर करें।